वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राधिका वेलकम व्लॉग। सो फ्रेंड्स, हम लोग तैयार हो चुके हैं। सुबह का कितना बज रहा है पापा? 8:40 हो रहा है। हम लोग तैयार हो चुके हैं। सुबह सुबह हम लोग उठ के नहा धो लिए, तैयार हो गए। अब हम लोग जाएंगे मंदिर, तो मैं आपको दिखाऊंगी मंदिर कहाँ है। और ये हमारा रूम जो मैं आपको कल रात को ही दिखा चुकी थी। अब हम लोग चलते हैं मंदिर। ओके, सुबह